क्या कर रहा है? अरे बस वाला लोग को काहे तुम मजा दे रहे हो भाई? बस कर बस कर बस कर। तो वेलकम बैक टू अनदर ब्लॉग गाइस, रहे आप से बढ़िया हो गए। तो आज हम जा रहे हैं फाइनली वापस से रांची, और ये साल का मेरा ये पहला लॉन्ग राइड मान के चलो। और हम अकेले नहीं जा रहे हैं इस बार, एलविस लोग आया था मोवाडार से और हम लोग साथ में निकल रहे हैं। चलो पहले तो फिलअप करा लेते हैं, माइलेज टेस्ट किए उसके बाद से हम भराए नहीं हैं। उसका स्कूटी ना धीरे धीरे आएगा। आज आप लोग को हम प्योर एग्जॉस्ट के साउंड सुनाने वाले हैं। प्योर आए आए कहाँ हो रहा है लोग? एलिस की बाइक देखा ना, बाहर ही लाद दिया है बैग वैग सब, एकदम पूरा टूरिंग वाला फील दे रहा है इसका बाइक। वैसे वो एलविस नहीं है, एलविस मेरे पीछे बैठा हुआ है, उसका बाइक उसका दोस्त चला रहा है। एंड आज हम लोग ज़्यादा स्पीड नहीं जा सकते क्योंकि हम लोग का ग्रुप में एक स्कूटी भी है एंटोर ये वाला। अरे भाई कुछ दिख ही नहीं रहा है आगे में। अरे बाबा हट साला। अरे गलत, उस साइड से आना था हम लोग को, नहीं उस साइड से जाना था हम लोग को। क्या गंदा उड़ाया यार बाबा ट्रक। अभी जो पहने कपड़े की तो वाट लगने वाली है, इतना ज़्यादा डस्ट उड़ रहा है ना। तो रांची पहुँचते पहुँचते भालू बन जाएंगे हम लोग फिर से। अभी हेलमेट नहीं रहता तो सब नाक में ही घुसता। अरे बाप रे क्या खतरनाक कुछ दिख ही नहीं रहा है आगे में। ट्रक के पीछे रहना ही नहीं है, ये लोग बहुत गंदा उड़ाता है। माफ करना भाई, मंडी का सवाल है। अरे क्या क्या लिखते हैं यार ये लोग का कोर्स अलग ही रहता है। ट्रक वाले हो गए या फिर कोई भी बस वाले, ज़्यादातर ट्रक में इसे लिखा हुआ रहता है। चलो मत, अभी तो मैं कर्ज में हूँ वाला भी लिखल रहता है। अरे बाप रे, अरे भाई भारी गड्ढा था वहाँ पे। आज एलिस का बम का दम निकल जाएगा, इतना झटके लग रहे हैं ना। बीच बीच में कहीं कहीं पे ना ऑलमोस्ट रोड पूरी तरह से कंप्लीट हो चुका है, बट कहीं कहीं पे अभी तक भी काम चल ही रहा है। और जहाँ पे काम चल रहा है वहाँ पे कुछ इस तरह का रोड है, गड्ढे भरे पड़े हैं भयानक टाइप से। जैसे कि इधर देख सकते हो, इधर का रोड पूरा बना हुआ है, बस भगाने की देरी है। चलो अब प्योर साउंड सुनते हैं। प्योर साउंड भाई। आगे गड्ढे हैं, स्लो कर लेते हैं नहीं तो प्योर की प्योर निकल जाएगा। अरे भाई चाचा फुल रोल। अरे गुटका लवर डिटेक्टेड, पीसीआर वाले। वैसे हम नंबर प्लेट लगा दिए हैं पीछे, सब हमको पिंकी पिंकी पोंकी वाला गाना नहीं गाना पड़ेगा। तो हम लोग आ चुके हैं बेड़ो और यहाँ पे रुके हैं चाय वगैरह पीने के लिए। ठंडा लग रहा है भाई भयंकर। एलिस का बैग में भी छिटका दिए थे हम पीछे। देखो हम नंबर प्लेट भी, अरे तरफ अब ये पूछा था ना तुम। देखो हम नंबर प्लेट भी लगवा लिए हैं पीछे में, वो उस पर भी छिटका है थोड़ा। अरे तो देखना हुडी में कितना ज़्यादा उड़ा है वो, देखो ना।
तुम्हारा राइडिंग गियर भी साफ कर लेना जाके। अब तौलिया लेकर घूमना पड़ेगा भाई। ट्रक वाला लोग इतना उड़ाता है ना। यहाँ चाय मिलता है, वहाँ कुछ खा सकते हो। हम समोसा खा लेते हैं। तुम लोग तो पूरा भात भोग के आए ना गुमला में, चिकन भात। बहुत खराब हालत है भाई, सब ट्रक वालों की देन है। नाश्ता वास्ता कर लेते हैं, चाय वगैरह पियेंगे मस्त। एक बार तो ब्रेक लेना बनता है। चलो 2 बैग टंगाते हैं तेरा। तो अभी हम लोग राइडर स्विच कर रहे हैं क्योंकि हम थक चुके हैं थोड़ा। अब एलियस को चलाने देते हैं, पीछे बैठेंगे मस्त। चल। ठंडा भाई बहुत खतरनाक वाला है। क्या कर रहे हैं लोग, मजाक चल रहा है का? सॉरी क्या हुआ? बड़ा ललच गलीबल आदमी लोग है बीच रोड में। चलो अब पीले में बैठे हैं तो पीछे भी एकदम प्योर साउंड आएगा। टंकर गरम गरम हवा फेंक रहा है पीछे। क्या कर रहा है? अरे बस वाला लोग को काहे तुम मजा दे रहे हो भाई? बस कर बस कर बस कर। सब बच्चा लोग बैठा हुआ था ऊपर में। पीछे बैठने के मजे भी अलग है भाई। कुछ नहीं करना है, एक्सीलेटर ना ब्रेक, शांति से बैठे रहो एकदम अपना पिछवाड़ा टिका के यार, मस्त मजे लो। अरे देखो पहुंच चुके हैं टोल गेट। बाइक रखने के फायदे अलग हैं। टोल प्लाजा में अपने को कोई पे नहीं करना पड़ता है, निकल रहा भाई मुफ्त में। लटके हुए रहो, ट्रक कार बस देखना रही PCR वाले हैं, नहीं तो फिर पिंकी पिंकी पोंकी तेरी बोट डोंकी। तो बस यहाँ का ट्रैफिक देखो, ये है नगड़ी वाला क्रॉसिंग और हम लोग को उधर जाने का हिम्मत नहीं हो रहा। तो हम लोग का प्लान है कि हम लोग यहाँ से निकलेंगे रिंग रोड शॉर्टकट और फिर वहाँ से नामकुम होते हुए घर। क्योंकि अगर हम लोग ये साइड से जाएंगे अभी तो हम लोग को बहुत ज़्यादा ट्रैफिक मिलेगी और मेरा में एग्जॉस्ट लगल है और गोड़ा चौक आसपास धरा जाएंगे फालतू में। हम लोग पूरा एक चक्कर घूम के आए हैं भाई रांची को, मतलब पूरा रिंग रोड हो गए। भारी ट्रैफिक। गलते फंस गए हम जिधर जिधर जा रहे हैं ना सब तरफ ट्रैफिक लग रही है। मेरा किस्मत ख़राब है लगता है, और ठंडा बहुत भयंकर लग रहा है। ये चीज़ तो मिस करते हैं गुमला में, ट्रैफिक। शाबाश। इंडिकेटर किधर दिए हो भाई यार, किधर मुड़ रहे हो? हम वूमेन कहते रह गए, यहाँ पे मेन सही खेल के निकल गए। तो चलो ये वाले ब्लॉग को एंड करने की टाइम आ चुकी है। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।